नमस्ते दोस्तों, मैं प्रतिभा सबका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल पे। आज हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू देखने वाले हैं W34 वॉच का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि इसमें ये सारे फीचर्स दिए हुए हैं। इसमें एक्टिविटी ट्रैकर है, हार्ट रेट है, स्टेप काउंट है, नोटिफिकेशन, कैलोरीज कितने बर्न हुए वो समझ में आएगा आपको। और इसमें रिमोट कैमरा है। ये वॉच ब्लूटूथ से भी कनेक्ट हो जाता है, तो आपके इसमें आपके वॉच में ही आपके मोबाइल का ब्लूटूथ म्यूज़िक जो है वो आप इसको ऑपरेट कर पाओगे। तो दोस्तों ये स्मार्ट वॉच में ये सारे फीचर्स है। और ये जो ऐप है पंडू ऐप है, इसको आप यहाँ पे स्कैन करके आपके मोबाइल पे डायरेक्टली आप डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों बॉक्स में आपको जो है ये वॉच मिल जाता है और ये बुकलेट है और ये USB कॉर्ड मिल जाता है। तो ये बुकलेट मिल जाता है दोस्तों। तो ये देखिए ये इंग्लिश में प्रिंटेड है। आप इस पे से भी स्कैन कर सकते हो, डायरेक्टली ऐप जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। जो है ये रेप्लिका है एप्पल सीरीज़ का। तो इसमें देखिए ये जो है मिरर फिनिशिंग जो पीछे की तरफ सेम जैसे एप्पल का है वैसे ही दिया हुआ है। और ये देखिए आप इसका टेक्सचर भी बेल्ट का बहुत ही अच्छा है, ये देखिए। और बहुत ही अच्छा जो है इसका डाइस भी बहुत अच्छा है, मुझे तो पर्सनली ये बहुत ज़्यादा पसंद आया। और यहाँ देखिए यहाँ पे एक स्पीकर भी है, ये देखिए यहाँ पे एक स्पीकर है और ये देखिए यहाँ पे आपको चार्जिंग करनी है। और यहाँ पे दोस्तों ये माइक है, दोस्तों ये माइक है जहाँ पे आप डायरेक्टली इस वॉच से बात कर सकते हो। मतलब आप ड्राइविंग कर रहे हो, आपका फ़ोन जेब में है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप डायरेक्टली इससे बात कर सकते हो। अब देखते हैं वॉच में क्या क्या फीचर्स है। आपको इसको लॉन्ग प्रेस करके रखना है टू ऑन करने के लिए। तो ये देखिए दोस्तों ये ऑन हो गया। ये इसका डिस्प्ले है, ये इसकी वॉच फेस है। तो ये देखिए आपको इसको लॉन्ग प्रेस करके रखना है और ये देखिए ये सारे वॉच फेसेस है इस पे, ये देखिए। तो ये सारे वॉच फेसेस है और ये देखिए या इसमें फ़ोन बुक दिया हुआ है। ये डायरेक्टली आपके मोबाइल से आपको कनेक्ट करना है ब्लूटूथ के ज़रिए। और ये पूरा आपका जो मोबाइल का जितना भी सारा कॉल लॉग्स होगा, फ़ोन बुक होगा, इसमें शो करेगा आपको। और ये देखिए ये बहुत ही अच्छा फीचर है इसका। ये नोटिफायर है, ये ब्लूटूथ कनेक्शन है, पेडोमीटर है, ये इसमें स्लीप मॉनिटर भी है, हार्ट रेट दिखा रहा है, ECG दिखा रहा है, एंट्री ऑप्शन भी है, एंटी लॉस्ट है। अगर आपका फ़ोन आप कहीं पे रख के भूल गए हो तो आप डायरेक्टली एंटी लॉस्ट करके इसको आपका मोबाइल आप ढूंढ सकते हो, उस पर डायरेक्टली रिंग चला जाएगा। अलार्म है, ब्लूटूथ म्यूज़िक है। तो ब्लूटूथ म्यूज़िक में कैसे है दोस्तों कि अगर आपका फ़ोन जेब में है और आपको गाने चेंज करने हैं तो डायरेक्टली आप इससे कर सकते हो। ये देखिए ये बहुत ही अच्छा फीचर है। तो कैलकुलेटर भी है इसमें, ये पावर सेविंग मोड है और मोशन है। ये आप इस पर लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हो, इसमें सेटिंग भी है। आप इसको डायरेक्टली ये देखिए ये सारे सेटिंग्स हैं। इसका वॉल्यूम आपको चेंज करना है, आप वॉल्यूम में कर सकते हो। डिस्प्ले है, डिस्प्ले में भी 2 मोड्स है, ये देखिए। ये ब्राइटनेस आप इसकी बढ़ा भी सकते हो, ये देखिए ये ब्राइटनेस आप इसकी बढ़ा सकते हो। आपको बैक जाने के लिए यही बटन को प्रेस करना है। और ये देखिए ये पावर सेविंग मोड भी है। पावर सेविंग मोड हमेशा ऑन रखिए ताकि आपकी बैटरी बैकअप ज़्यादा देर तक टिकी रहे। ठीक है दोस्तों, और आपके सारे नोटिफिकेशंस दिखाएंगे, जो सोशल मीडिया के नोटिफिकेशंस है वो सारे इसमें शो करेंगे। ये देखिए इसमें कैलेंडर भी है, इसमें कैमरा भी है। दोस्तों ये देखिए इसका बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग टच है। और ये मैंने दोस्तों ऑफ़र में जो है वो 1999 में ख़रीदा है। अगर आपको ये ख़रीदना हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दी हुई है, आप डायरेक्टली वहाँ से ख़रीद सकते हो। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो दोस्तों इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और सब्सक्राइब करने के लिए नीचे रेड बटन पे ज़रूर क्लिक कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। बाय बाय दोस्तों।